हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। जैसा कि आपको नोटिफिकेशन मिल गया होगा कि 13 फरवरी को हमारा इंडियन काउंसिल फॉर कल्चरल रिलेशंस का टाइपिंग टेस्ट और स्टेनो एग्जाम है। इस टाइपिंग टेस्ट में आपको टाइपिंग टेस्ट कैसे देना है, एग्जाम कैसे होगा, उसका क्या प्रोसीजर है, इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने की हमारी कोशिश रहेगी। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं लॉगिन करके। यहाँ पे देख रहे होंगे आपके स्क्रीन पे कैंडिडेट लॉगिन है, जहां पे हम रोल नंबर, पासवर्ड और पिन को इंसर्ट करेंगे। रोल नंबर और पासवर्ड आपके एडमिट कार्ड पर दिया होगा। पिन जो है वो आपका शिफ्ट में, जिस शिफ्ट में आप होंगे उस शिफ्ट का पिन इंडियन काउंसिल फॉर कल्चरल रिलेशन के तरफ से आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, यानी कि डिपार्टमेंट की तरफ से प्रोवाइड कराया जाएगा एग्जाम डे में। उसी दिन आपको एग्जाम हॉल में पिन बताया जाएगा, जिसके माध्यम से आप लॉग इन कर सकेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे टाइप करते हैं रोल नंबर, ये हमारा रोल नंबर टाइप हो रहा है। और जो पिन है वो पिन आपको प्रोवाइड कराया जाएगा एग्जाम डे में, और इंसर्ट करेंगे, फिर सबमिट करेंगे, आपका लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आपके स्क्रीन पे कैंडिडेट प्रोफाइल डिटेल्स आएगा, जहां पे रोल नंबर, आपका नाम और डिटेल्स दिए रहेंगे। यहाँ पे आपकी फोटोज दिखाई देगी, जो फोटोज आपका पहले से होगा। फिर यहाँ पे आप कंफर्म करेंगे। कंफर्म के बाद आप देखेंगे यहाँ पे लैंग्वेज ऑफ टाइपिंग टेस्ट है। जिन कैंडिडेट को इंग्लिश के लिए टाइपिंग टेस्ट देना है वो इंग्लिश को क्लिक करेंगे, यानी कि यहाँ पे प्रोसीड बटन को क्लिक करेंगे। जिन्हें हिंदी में एग्जाम देना है वो हिंदी बटन पे प्रेस करेंगे। जो कैंडिडेट इंग्लिश में एग्जाम देंगे वो इंग्लिश में आगे प्रोसीड करेंगे। उनका इंस्ट्रक्शन पेज आएगा, इंस्ट्रक्शन रीड करेंगे, देन उनका एग्जाम स्टार्ट होगा। जिनको हिंदी में टेस्ट देना है तो उनके लिए दो ऑप्शन है। तो चलिए हम यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट करते हैं, प्रोसीड करते हैं, और यहाँ पे एक पॉपअप आता है हमारा, जिसमें लिखा गया है आर यू श्योर टू कंटिन्यू टाइपिंग इन हिंदी लैंग्वेज कैन नॉट बी चेंज ड्यूरिंग द एग्जाम। हिंदी के स्टूडेंट विशेष ध्यान देंगे, जो हिंदी में आप सिलेक्ट करेंगे वो दोबारा एग्जाम टाइम में चेंज नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे हम ओके करेंगे तो हमें एक और डायलॉग बॉक्स मिलेगा, जहां पे हम सिलेक्शन करेंगे लैंग्वेज टाइप का। जिनको कुर्तीदेव फॉन्ट में देना हो एग्जाम वो कुर्तीदेव को टिक कर लेंगे, और जिनको मंगल में देना होगा वो मंगल को टिक करेंगे। मंगल फॉन्ट आपका देवनागरी इनस्क्रिप्ट होगा। इसके लिए इंस्ट्रक्शन आपके एडमिट कार्ड पे दिया गया होगा। एग्जाम ड्यूरेशन जो यहाँ 10 मिनट दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। अभी हम यहाँ पे कुर्तीदेव फॉन्ट सिलेक्ट करते हैं या मंगल फॉन्ट सिलेक्ट करते हैं, तो रेडियो बटन के माध्यम से सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है। इफ यू सेलेक्ट टू मंगल फॉन्ट फॉर टाइपिंग देन यूज अल्ट शिफ्ट की टू चेंज कीबोर्ड लेआउट। आप अल्ट शिफ्ट को यहीं पे चेंज कर लीजिए। तो आप यहाँ ऊपर देख रहे होंगे एक फ्लोटिंग बार है, ये फ्लोटिंग बार आप देख रहे होंगे। इस फ्लोटिंग बार को यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए हम यहाँ चेंज कर रहे हैं अल्ट शिफ्ट से। देखिए इस तरह अल्ट शिफ्ट हमने चेंज किया तो हमारा यहाँ पे हिंदी, और यहाँ पे जो है वो देवनागरी इनस्क्रिप्ट होना चाहिए। देवनागरी इनस्क्रिप्ट से ही हमारा मंगल की टाइपिंग होगी। तो हिंदी के स्टूडेंट विशेष ध्यान देंगे, जिन्हें मंगल में टाइप करना होगा वो यहाँ पे देवनागरी इनस्क्रिप्ट को सिलेक्ट करके रखेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद आप प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देखिए हिंदी डेमो टाइपिंग पैराग्राफ आ गया है। आपके लिए कुछ मिनट के लिए पैराग्राफ दिया जाएगा, ताकि अपने कीबोर्ड के एक एक बटन को आप प्रॉपर चेक कर सकें। कीबोर्ड की सभी बटन चेक कर लीजिए। आप सभी बटन को क्लिक करेंगे एक साइड से और चेक कर लेंगे कि जो एग्जाम में टाइपिंग होना है उसमें जिन कीबोर्ड के बटन को यूज करना है वो प्रॉपर आप चेक कर लेंगे कि हमारे कीबोर्ड का बटन प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। ये टेस्ट करने के बाद आप, ये सब चेक हो रहा है, आप सब चेक कर लेंगे। बैक स्पेस, एंटर, सारी चीज़ें जो भी हैं सब टेस्ट कर लेंगे। स्पेस काम कर रहा है नहीं, शिफ्ट काम कर रहा है कि नहीं, लेफ्ट साइड का शिफ्ट, राइट साइड का शिफ्ट, सभी आप चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे वी हैव चेक ऑल कीज आर वर्किंग प्रॉपरली बटन पे क्लिक करेंगे।
और फिर हम स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद आपके स्क्रीन पे निर्देश आएगा, यानी कि इंस्ट्रक्शन पेज। इंस्ट्रक्शन पेज पे देखिए सब कुछ बताया गया आपको, आपका एग्जाम कितने मिनट का होगा और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए क्या मिनट होगा टाइम। ठीक, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं स्टेनो टेस्ट के बारे में। ठीक है, और यहाँ पे आप सारी चीजें देख सकते हैं, जितनी चीजें सब दिया गया है ये आपके एग्जाम में फॉलो करने हैं। यहाँ पे दिया गया है कंप्यूटर में निम्नलिखित कुंजियां परीक्षण वातावरण में अक्षम हो जाएगी। यहाँ पे आपका एस्केप की, फंक्शन कीज आपके हैं, टैब हैं, ये सभी बटन्स आपके डिसेबल होंगे। कट कॉपी पेस्ट आप नहीं कर सकते हैं, किसी भी कंटेंट को आप ना तो कॉपी कर सकते हैं ना ही पेस्ट कर सकते हैं। अगर पहले से कोई चीज कॉपी है वो पेस्ट भी नहीं हो सकता, यानी कि ये एग्जाम पूरा सिक्योर मोड में होने वाला है। इसमें किसी भी तरह का आप कुछ नहीं कर सकते हैं, केवल आप अपने कीबोर्ड से जो टाइप करेंगे वही आपके एग्जाम में सबमिट होगा। फिर यहाँ पे मैंने निर्देशों को पढ़ा और समझा है, मैं सहमत हूँ कि यहाँ पे आप एक्सेप्ट करेंगे और टाइपिंग के लिए रेडी हो जाएंगे। आई एम रेडी टू बिगिन। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका एग्जाम का बोर्ड आ जाएगा, पैनल आ जाएगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड में हिंदी टाइपिंग टेस्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका नाम और यहाँ पे आपका रोल नंबर। आपने लैंग्वेज का जो सिलेक्शन किया था वो आपको दिखाई दे रहा है, लैंग्वेज मंगल। और यहाँ आप देखिए आपका टाइमर चल रहा है, इस टाइम को आप ध्यान देते हुए आप टाइपिंग करेंगे। तो जो भी चीजें आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं। फिलहाल हमको टाइपिंग मंगल की नहीं आती, इसलिए मैं यहाँ पे कुछ टेस्टिंग कर ले रहा हूँ। ये के बटन से का बनेगा, एल बटन से ता बनेगा। ठीक है, यहाँ पे जो मंगल सीखा है उनको अच्छे से मालूम होगा किस बटन से क्या बनेगा। ठीक है, और यहाँ पे आप अल्ट कोड का भी यूज कर सकते हैं। जैसे कोई कैरेक्टर आपका इसमें नहीं बन रहा है, वो अल्ट कोड से बनता है, तो अल्ट बटन को प्रेस करके आप कीबोर्ड के माध्यम से अल्ट कोड से भी बना सकते हैं। आप कोई भी वर्ड एडिट भी कर सकते हैं, जहां आपको एडिट करना है वो एडिट कर सकते हैं। ध्यान देंगे आपसे सारा मैटर सेलेक्ट होकर डिलीट ना हो। अगर आपसे सारा मैटर गलती से डिलीट हो जाता है तो आप कंट्रोल जेड से बैक भी कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि जो आप टाइप करेंगे वो सारा मैटर टाइप होके एज इट इज सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे किसी भी तरह का आपका कॉपी पेस्ट नहीं चलेगा। ये देखिए हम पेस्ट कर रहे हैं, नहीं हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे आप सेलेक्ट करके भी अगर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक भी आपका नहीं होगा। यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे और कॉपी कर लेंगे, तो कॉपी करके आप पेस्ट भी नहीं कर सकते। देखिए हम कंट्रोल वी कर रहे हैं, नहीं हो रहा है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, और ये पूरी तरह से डिसेबल्ड है। आप किसी भी तरह का अनऑथराइज एक्सेस नहीं कर सकते हैं, ना ही ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं। तो इस तरह करने की कोशिश भी मत करिएगा, अन्यथा आपका टाइम लॉस होगा। तो इसे विशेष ध्यान देंगे, इसमें किसी भी तरह का कॉपी पेस्ट करने की कोशिश मत करिएगा, नहीं तो आपका टाइम वेस्ट होगा। आप प्रॉपरली 10 मिनट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा पैराग्राफ में जो दिया गया है उसको टाइप करें। प्रॉपर टाइपिंग करते चलें, और टाइपिंग करते समय विशेष ध्यान देंगे कि जो आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है वो आपके टाइपिंग एरिया के अंदर होना चाहिए। अगर आप बाहर कहीं भी क्लिक कर देते हैं तो फोकस आपका गड़बड़ हो जाता है और वो टाइप नहीं होगा। इसलिए आपका कर्सर इसके अंदर होना चाहिए, जहां पे आप टाइप कर रहे हैं कर्सर ब्लिंक होना चाहिए। तो माउस यूज करके आप कर्सर को बीच में ही रखेंगे। अगर इधर उधर कहीं जाता है, माउस का यूज आप एग्जाम टाइम में नहीं करेंगे और टाइपिंग करते रहेंगे। इस तरह आप टाइपिंग करेंगे। आप नंबर कीज को भी टेस्ट कर सकते हैं। और जिन कैंडिडेट का एग्जाम कुर्ती फॉन्ट में होगा वो अपना लैंग्वेज का सिलेक्शन इंग्लिश ही रखेंगे और वहां पे टाइप करेंगे तो वो कुर्ती के फॉर्मेट में टाइप होगा। यानी कि आपको केवल लैंग्वेज सिलेक्शन तब करना है जब आपको हिंदी में टाइप करना हो, यानी कि मंगल में टाइप करना हो। मंगल फॉन्ट जो लोग यूज करेंगे वो विशेष ध्यान देंगे कि लैंग्वेज बार में सिलेक्शन जो यहाँ आप देखिए, ये लैंग्वेज बार का जो सिलेक्शन है, यहाँ पे
देवनागरी इन स्क्रिप्ट पे टिक होना चाहिए, देवनागरी इन स्क्रिप्ट। मंगल वाले विशेष ध्यान देंगे, जिनको मंगल टाइपिंग करनी होगी वो ये सेटिंग करके रखेंगे। इस तरह आप टाइप करते रहेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमने बड़ी मेहनत से इतना टाइप किया है। फिलहाल हमें मंगल टाइपिंग नहीं आती है, तो आप लोग देख रहे होंगे। और ये हमारा सबमिट हो गया। जहां तक हमने टाइप किया था, देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, इतना मैटर हमने टाइप किया और ये सबमिट हो गया। यानी कि हमारा टाइपिंग टेस्ट जो 10 मिनट का था वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। ऊपर आपको रोल नंबर आपका दिखाई दे रहा होगा। योर हिंदी टाइपिंग टेस्ट सबमिटेड सक्सेस। ओके, थैंक यू।